ओम जी नमस्कार। मैं वासी योगी। सुबह सुबह योगाभ्यास में आपका स्वागत है। आज हम योग करने वाले हैं। अभी सर्दियों का टाइम चला हुआ है, मौसम एडजस्ट चेंज हुआ अभी अभी। जब मौसम चेंज होता है तो ज्यादा बीमारियां आती हैं। शरीर को उसको उसके अनुसार ढलने में बहुत टाइम लगता है। तब मौसम चेंज है, खांसी जुकाम और बुखार भी हो रहा है अभी फिलहाल। अभी मैं आज आपको ऐसा प्राणायाम बताऊंगा जिसको कितनी भी पुरानी खांसी हो, आवाज साफ नहीं है, आवाज साफ करने के लिए या सोते वक्त खराटे आते हैं, खराटे को बंद करना है, आवाज को साफ करना है, खांसी को खत्म करना है। आज हम करेंगे उज्जयी प्राणायाम। ऐसे उज्जयम उज्जयी प्राणायाम करने से पहले एक बार ओम का उच्चारण करेंगे। सबसे पहले आंखें बंद, कमर गर्दन बिल्कुल सीधी, गहरा लंबा श्वास अंदर भरेंगे। दोनों हाथों में घर्षण। पुरानी से पुरानी खांसी, कितनी भी पुरानी खांसी हो, खांसी को दूर करने के लिए सबसे बढ़िया अकलापन। अगर आप हकला हकला कर बोलते हो तो अकलापन भी दूर हो जाता है इस प्राणायाम से। आपको रोजाना इस प्राणायाम का अभ्यास करना होगा। इस प्राणायाम के अभ्यास से हमारे गले संबंधी जितनी भी बीमारियां हैं, सभी बीमारियां दूर हो जाती हैं। खांसी, पुरानी से पुरानी खांसी, कितनी भी पुरानी खांसी हो, खांसी को दूर करने के लिए प्राणायाम बहुत ही फायदेमंद है। अकलापन, आप अकला अकला कर बोलते हैं तो अकलापन भी दूर हो जाता है इससे। अगर आप सोते वक्त खराटे आते हैं, खराटे आने बंद हो जाएंगे इससे। तो करना कैसे, आ जाओ आपको मैं बताता हूं। ऐसे ही ध्यान मुद्रा लगाएंगे, श्वास अंदर भरेंगे और श्वास को बाहर निकाल देंगे। सांस पूरा बाहर निकाल दे, पेट बिल्कुल खाली, मूल बंद लगाएंगे, ठुड्डी को ऐसे और गले को सुकाट के श्वास अंदर के ऐसे खांसी आएगी। एक बार जो शुरू शुरू में करते हैं तो एक बार फिर इसका अभ्यास करेंगे। ऐसे श्वास को बाहर निकालेंगे, मूल बंद लगाएंगे, रोज 3 से 5 अभ्यास इसी के। ऐसे श्वास अंदर, श्वास बाहर, श्वास को अंदर खींचना, मूल बंद लगा, मूल बंद लगा। ऐसे ही दोनों हाथों को मालिश करेंगे, ऐसे गले पे लगाएंगे। इस प्राणायाम से आप बहुत लाभ मिलता है। इस प्राणायाम से 3 से 5 बार रोजाना इस प्राणायाम का अभ्यास करने से पुरानी से पुरानी खांसी, आपको खराटे आने बंद, अकला कर बोलते अकलाना बंद, आवाज बिल्कुल मधुर हो जाएगी। आवाज को साफ करने के लिए भी सबसे बढ़िया प्राणायाम है। जिसका गला खराब है, इस प्राणायाम का अभ्यास करने से गला बिल्कुल साफ हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही। ऐसे ही मेरे वीडियो को देखते रहे, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। ओम।